कुत्ता ले लो, कुत्ता बोलने वाला ऑटो व्हीलर कुत्ता। अरे भैया सुनिए, ये कुत्ता बोलता भी है, मुझे भरोसा नहीं। अरे मैडम, ये कुत्ता बोलता भी है और भविष्यवाणी भी करता है। नहीं भरोसा तो पूछ के देख लो। अच्छा पप्पी बता मैं कैसी लग रही हूँ? खेबड़ी लग रही है, खेबड़ी। बड़ा बदतमीज आपका कुत्ता है, मुझे नहीं लेना। लड़के से तमीज से बात कर कुत्ते, नहीं तो तुझे चाइना कसाई खाने में बेच दूंगा। अरे मैडम ले लो, ये कुत्ता भविष्यवाणी भी बता देता है ना। मम्मी मैं पूछ के देख, बताओ पप्पी अभी हम लोग कहाँ से आ रहे हैं? अरे पागल लड़की, भविष्यवाणी जानना चाहती है तो सुन। आज तेरी माँ तुझे लेके घूमने गई थी और तुझे 10 रुपए का चॉकलेट पकड़ा के तुझे पागल बना के अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूमने चली गई। मम्मी मैं अभी घर जाके पापा को बता दूंगी। अरे बेटा नहीं नहीं, रुक जा। शैतान कहीं का, चल कर।